सब्सक्राइब कीजिए एम्पावरिंग कंज्यूमर चैनल को और दबाइए बेल आइकन लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एम्पावरिंग कंज्यूमर चैनल में। आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं एलजी फ्रॉस्ट फ्री डबल डोर रेफ्रिजरेटर की। तो बने रहिएगा हमारे साथ। वीडियो के एंड में मैं बताऊंगा आपको रेफ्रिजरेटर के स्पेसिफिकेशंस। तो विदाउट वेस्टिंग योर टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड।
तो अब बात करते हैं इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में। इस रेफ्रिजरेटर में मिलते हैं आपको बहुत सारे ऑप्शंस। सबसे पहले जैसे कि स्मार्ट इन्वर्टर कंप्रेसर, मल्टी एयर फ्लो कूलिंग, स्मार्ट डायग्नोसिस, आइस बीम डोर कूलिंग, मॉइस्ट बैलेंस क्रिस्पियर, टॉप एलईडी, एवर फ्रेश जोन, डबल ट्विस्ट आइस ट्रे। ये रेफ्रिजरेटर है 260 लीटर का, जो कि है 4 स्टार रेटेड। पावर कंजम्पशन रेट है इसका 194 यूनिट पर ईयर, मतलब 194 यूनिट पर ईयर। और ये मिलता है आपको बहुत ही प्रीमियम लुक और ग्लोसी फिनिश के साथ में। ये आप खरीद सकते हैं अमेजन से। कीमत होगी तकरीबन 23 से 24 हज़ार रुपये। जैसे आप जानते हैं अमेजन पे प्राइस अप और डाउन होते रहते हैं। तो ये तो थे बेसिक स्पेसिफिकेशंस रेफ्रिजरेटर के बारे में। तो यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, और यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।